हम बिजली वाले लोग हमें सिर्फ काम करते देखते हैं, लेकिन हमारे पसीने की कीमत कोई नहीं समझता। दिन हो या रात, गर्मी हो या सर्दी, हम दीवारों के अंदर तारें बिछाते हैं, धूप में छतों पर चढ़ते हैं, कभी करंट खाते हैं, कभी जान का खतरा मोल लेते हैं, सिर्फ दूसरों की रोशनी के लिए। मगर अफसोस, जब वक्त आता है मेहनत का सला देने का, तो हमें पूरे पैसे नहीं दिए जाते। कहीं बहाने, कहीं कटौती, कहीं टाल मटोल। जब हमें हमारी मेहनत का पूरा हक नहीं मिलता, तो बचा हुआ सामान, थोड़ी बहुत तारें, हम अपने नुकसान के बदले में ले लेते हैं। हम चोर नहीं हैं, हम अपनी मेहनत का हक लेते हैं। हमें चोर